हेलो नमस्कार दोस्तों, सीएसएन ट्रेडिंग कंपनी से आज सीसीटीवी टेक्निकल वीडियो नंबर 29 लेके आ गए हैं। और आज की ये वीडियो उन डीवीआर यूजर के लिए है जिनकी डीवीआर से बीप बीप की आवाज़ आ रही है और इस आवाज़ से वो काफ़ी परेशान है। तो इसका हम सलूशन आपको इस वीडियो में बताएंगे। चलिए आपको डीवीआर के इंटरफेस में लेते हैं और दिखाते हैं क्या इसका सलूशन है। बेसिकली अभी आप जो इंटरफेस देख रहे हो ये हमारा प्रामा डीवीआर का इंटरफेस है। तो यहाँ कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे। कॉन्फ़िगरेशन में जाने के बाद यहाँ पे आप राइट साइड में देख रहे हैं, यहाँ रिकॉर्ड में जाएंगे। रिकॉर्ड में क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज में जाना है। स्टोरेज में जहाँ पे देख रहे हो हार्ड ड्राइव स्टेटस, ये एबनॉर्मल है। यहीं से आपको पता चलता है आपकी हार्ड ड्राइव ठीक है या ख़राब है। यानी कि एबनॉर्मल का मतलब हो गया आपकी डीवीआर में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, वो ठीक नहीं है, नॉर्मल स्थिति में नहीं है। और अगर आपको इसके स्टोरेज डाटा को इतना ज़रूरी नहीं है तो हम यहाँ पे इसको, जो हम अपना फार्मूला यूज़ करते हैं, हम इसको यहाँ पे फॉर्मेट करते हैं। देखिए फॉर्मेट किस तरीके से करना है। अब मेरे कर्सर को देखिए, मैंने यहाँ पे क्लिक करा है इसको और वो पूछता है अब आपको ये डाटा इरेज करना है। हमने यस कर दिया। हमें इस डाटा की अभी कोई खास ज़रूरत नहीं है। हमें अभी अपनी डीवीआर की टू टू की आवाज़ यानी कि बी बी की आवाज़ को ठीक करना है। तो ये कुछ समय लेगा। अब देखिए, अब जहाँ स्टेटस से पहले करने से पहले एबनॉर्मल था, अब आर डब्ल्यू आ गया यानी कि रीड राइटेबल आ गया। तो अभी ये हम नॉर्मली फार्मूला यूज करते हैं। अब इस तरीके से आप करके देखना। अगर ऐसा करने के बाद भी आपकी डीवीआर में बीप बीप की आवाज़ आती है तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आपकी हार्ड ड्राइव में कोई इशू आ गया है। तो आपको हार्ड ड्राइव या तो चेंज करनी पड़ेगी या अगर वो वारंटी पीरियड में है तो उसको सर्विस सेंटर पहुंचाना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये बीप बीप की आवाज़ के रिलेटेड ये हमारी एक छोटी सी वीडियो थी। तो आशा करता हूँ आपको ये हमारी वीडियो में दी गई जानकारी मददगार लगी होगी। और यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। आपका वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।